गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। देखिए, जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में आपको डीन एंड ब्राइट साउंड ऑफ वोविल ओ बताए थे, आज मैं आपको यू वाले साउंड बताती हूँ कि अपने बच्चे को कैसे पढ़ना सिखाएं। तो देखिए, पहले अप वाले ले लेते हैं। बच्चे को रीडिंग सिखाने के लिए पहले थोड़े सेम वोविल वाले वर्ड ले, जैसे CUP कप, PUP पप। देखिए, कोशिश करें कि बच्चे को पूरी स्पेलिंग एक ही सांस में खत्म करवाएं। TUP टप, SETUP सेटअप। नेक्स्ट देखिए, अब तक तो हमने पढ़े ये यू अप वाले। अब देखिए यूजी वाले देखिए, DUG डग, JUG जग, MUG मग, HUG हग, TUG टग। नेक्स्ट देखिए अन वाले, UN। देखिए, इनमें पीछे जो वर्ड सेम रहता है उनसे बच्चा क्या होता है, जल्दी पढ़ना सीख लेता है, क्योंकि उनकी जो साउंड होता है वो सेम होता है। नेक्स्ट देखिए BUN बन, इससे बच्चे को लर्न करने में भी आसानी रहती है। RUN रन, SUN सन, GUN गन, NUN नन। नेक्स्ट देखिए UT वाले, BUT बट, HUT हट, CUT कट, NUT नट, SHUT शट। तो देखिए, इस तरह से अपने बच्चे को रीड और राइट दोनों सिखाइए। अब मेरी स्टूडेंट एक बार और मैं आपको पढ़कर दिखा देती हूँ कैसे रीडिंग करानी है। CUP कप, PUP पप, TUP टप, SETUP सेटअप। अगर रीडिंग बच्चा नहीं करता, बिल्कुल नहीं करता, उसे स्टार्टिंग से सिखानी है तो बड़ी स्पेलिंग छुड़वा दीजिए आप, उसे बाद में बताइए। DUG डग, JUG जग, MUG मग, HUG हग, TUG टग। अन वाले देखिए BUN बन, RUN रन, SUN सन, GUN गन, NUN नन। BUT बट, HUT हट, CUT कट, NUT नट, SHUT शट। तो देखिए, अब आपको मेरी स्टूडेंट भी पढ़कर दिखाएगी। चलिए पूर्वी, दिखाइए रीडिंग करके। सेटअप, DUG डग, JUG जग, MUG मग, HUG हग, TUG टग, BUN बन, RUN रन, SUN सन, GUN गन, NUN नन। वेरी गुड। BUT बट, HUT हट, CUT कट, NUT नट, SHUT शट शट। तो देखिए कितनी अच्छी रीडिंग लगाई है। आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने बच्चे को इजीली पढ़ना सिखाइए। थैंक यू।